तो आखिर न्यूबॉर्न बेबीज स्नीजिंग क्यों करते हैं या छींकें क्यों मारते हैं? बच्चों में छींके मारना एक नॉर्मल रिफ्लेक्स है, जहाँ पे बेबीज अपने नाक में फंसे हुए म्यूकस को, डस्ट को क्लीन करने की कोशिश करते हैं। लेकिन अगर आपका बेबी एक्टिव है, प्लेफुल है और अगर आपका बेबी को कोई फीवर नहीं है, कोई ब्रीदिंग डिफिकल्टी नहीं है, कोई कफ नहीं है, तो स्नीजिंग एक एब्सोल्युटली नॉर्मल फिनोमेना है जो कि एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है। इसको बचाने का सिंपल तरीका, आसपास ह्यूमिडिटी को अच्छे से रखें, रूम को बहुत ज़्यादा ड्राई ना रखें, स्ट्रॉन्ग परफ्यूम्स, अगरबत्तियाँ, धूप, स्मोक, डस्ट, इन चीज़ों के पास न्यूबॉर्न बेबीज़ को ना रहने दें और एक सिंपल सलाइन नेज़ल ड्रॉप्स का इस्तेमाल आप नोज़ में रेगुलरली कर सकते हैं। थैंक यू।